Hello dear children, how are you all? I hope you all are very fine. Okay, so I am your teacher Pooja Sahani with your book Grammar Glitter ODC by Brain Root series. We are on chapter number 21 और chapter number 21 का नाम है बच्चों prepositions. चलिए अब हम देखते हैं prepositions क्या होते हैं. So, prepositions वो word होते हैं बच्चों जो हमें ये बताते हैं कि एक चीज़ का दूसरी चीज़ से कैसा रिलेशन है. ओके, सो प्रेपोजिशन आर द वर्ड्स विच टेल अस अबाउट द रिलेशन ऑफ वन थिंग टू अनदर. दे टेल अस वेयर अ पर्सन और थिंग इज और वेयर समथिंग हैपन्स, कि वो पर्सन और वो जग चीज़ कहाँ है और कहाँ पर क्या हुआ है. ओके, सो अब आप ये सेंटेंसेस पढ़िए. द बॉय इज सिटिंग एट द टेबल, द माउस रैन डाउन द क्लॉक. We built a bridge over the river. We have to say the poem in front of the teacher. My cousin has come to visit us from Germany. Can you put this glass between these two plates? The train will leave in 30 minutes. So, यहाँ पर जो ये आपको blue में words दिख रहे हैं, ये आपको क्या दिखा रहे हैं? ये आपको ये दिखा रहे हैं कि boy is sitting at the table. Boy कहाँ बैठा है? Table पर. A mouse ran down the clock. कहाँ से भागा दौड़ा वो? Down the clock. Clock के नीचे से. We built a bridge over the river. Bridge कहाँ बनाया? Over the river. River के ऊपर. We have to say the poem कहाँ पर? In front of the teacher. Teacher के सामने. So words which show place, position or time are called prepositions. Some more examples are behind, across, until, beside, after, under, etc. Okay? So, आगे चल के आपको पता चलेगा कि हम इन prepositions को कैसे लिखने वाले हैं. So, complete a boy's story about the way he packs his school bag. चलिए. I pack my school bag every day before I go to bed. जब मैं बेड पे जाता हूँ उससे पहले. I keep my books dash my bag कहाँ? In my bag. Okay? I keep my books in my bag after checking the timetable. Timetable check करने के बाद. I keep the books in one part of the bag. I sharpen my pencils and keep them in the pencil box. I keep my bag at the study table. In the morning, I take my lunch box from my mother and keep it in the bag along with my water bottle. Okay? Now, अब यहाँ पर भी आपको preposition का use करना है. You should brush your teeth twice in a day. Okay? एक दिन में हमें दो बार brush करना चाहिए. The cat is sleeping under the bed. Okay? Bed के नीचे. The books are lying on the bed. Tom fell into the well. Okay? The naughty boy threw the ball in front of me. The dog ran towards the the dog ran to the cat. Okay? So, इस तरह से बच्चों आप प्लीज फिल कर लीजिए इन एक्सरसाइज को, बिकॉज दीज ऑल वर्ड्स आर प्रेपोजिशंस और ये हमें बताते हैं कि किसी चीज की पोजिशन, प्लेस और टाइम क्या है. राइट, नाउ चूज द करेक्ट प्रेपोजिशंस टू फिल इन द ब्लैंक्स. वी गो to the school every day, at the school, in the school. Okay? We go to school every day. You must complete your work on time. There was a signboard dash the roadside by the roadside. Okay? The sun slowly rise over the mountains. Stand dash the mirror and comb your hair. Stand in front of. Mirror के सामने, in front of. Okay? चलिए. He hid dash the bed. He hid under the bed.
बेड के नीचे छुप गया. ओके, सो प्लीज डू दिस एंड वी गो अहेड. यस, दी एक्सरसाइज अंडरलाइन द प्रेपोजिशंस इन दीज सेंटेंसेस. तो हमें अंडरलाइन करना है इन्हें. आई राइट विद अ पेंसिल, मैं एक पेंसिल के साथ लिखता हूँ, राइट. सो विद इज द प्रेपोजिशन. द कैट रैन टू इट्स मास्टर, वो अपने मास्टर के लिए दौड़ी. विल यू प्ले विद मी, क्या आप मेरे साथ खेलोगे. द रॉबर्स आर हाइडिंग, कहाँ छुपे हुए हैं, अंडर द ब्रिज. ही मेड द पेंटिंग इन 5 days. सो दिस इज़ द इंटरप्रिटेशन. सबसे पहले हम इसे पढ़ लेते हैं. प्रेपोजिशंस बच्चों वो वर्ड होते हैं जो रिलेशन दिखाते हैं दो नाउन्स के बीच में. ओके, सम प्रेपोजिशंस आर ऑन, इन, एट, नियर, विद, बिटवीन, फ्रॉम एंड टू. सो आपको इन्हें लर्न करना है और इनका यूज़ कहाँ करना है ये भी आपको पता होना चाहिए. इन ऑन मतलब किसी के ऊपर, पर, इन मतलब में, नियर मतलब पास, विद मतलब साथ, बिटवीन मतलब बीच में, ठीक है, और टू मतलब किसी की तरफ. सो इस तरह से आपको इन प्रेपोजिशन की प्रैक्टिस हो जाएगी. नाउ ई एक्सरसाइज, रीअरेंज द ग्रुप ऑफ वर्ड्स टू मेक मीनिंगफुल सेंटेंस. सो डोंट फॉरगेट टू पंक्चुएट देम करेक्टली, देन अंडरलाइन द प्रेपोजिशंस इन द सेंटेंस. चलिए हम इसे करते हैं. द आर्म चेयर ऑन कैट इज द, सो हम इसमें कैसे लिखेंगे, द नंबर वन, द कैट इज ऑन द आर्म चेयर. द कैट इज ऑन द आर्म चेयर, राइट. सो इस तरह से हम इसे लिखेंगे. सो हम सेंटेंस लिखेंगे. अब कैट कहां पर है, आर्म चेयर के पर है, तो ऑन ये क्या है, हमारी प्रेपोजिशन. ओके, सो यहाँ पर प्रेपोजिशन हमारी है ऑन. अंडर माउस द इज आर्म चेयर द, द माउस इज अंडर द आर्म चेयर. सो द माउस इज अंडर, अंडर हमारी प्रेपोजिशन, द आर्म चेयर, राइट. चलिए थर्ड वन, स्टार्स शाइनिंग ब्राइटली द इन स्काई आर. ओके, सो स्टार्स आर शाइनिंग ब्राइटली इन द स्काई. ओके, चलिए स्टार्स शाइनिंग brightly in the sky. तो ये in क्या है, हमारी preposition. Okay, चलिए I off bicycle fell my, I fell off my bicycle. I fell off my bicycle. Okay, so ये fell off. So ये क्या है, ऑफ क्या है, ये बच्चों प्रेपोजिशन. ट्री द अगेंस्ट इज द लेडर, सो द ट्री इज अगेंस्ट द लेडर, या द लेडर इज अगेंस्ट द ट्री. सो इस तरह से आपको ये वाला सेंटेंस मैं दे रही हूँ, आपको ये खुद बनाना है. ओके बच्चों, सो आई होप बच्चों अब आपको प्रेपोजिशन क्लियर हो गई होगी. सो प्रेपोजिशन दो नाउन्स के बीच में रिलेशन शो करता है. ओके, सम कॉमन प्रेपोजिशंस आर रिटन हेयर. आपको बस इन्हें लर्न करना है और इन्हें सही जगह पर प्लेस करना है. सो वर्ड्स जो दिखाते हैं प्लेस, पोजिशन और टाइम आर कॉल्ड प्रेपोजिशन. थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे.